Ankit, please pick up the call. हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन किस प्रकार बना सकते हैं। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है और सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको वहां पर सर्च करना है नेम रिंगटोन डाउनलोड। जैसा कि मैंने नेम रिंगटोन गूगल पर सर्च किया, इसके बाद आपको पहले नंबर की साइट को ओपन कर लेना है। जैसा कि मैं पहले नंबर की साइट को ओपन कर लिया है। इसके बाद सिंपली आपको नीचे की ओर आना है और यहाँ पर लिखा हुआ है इंटर यूर नेम। यहाँ पर अपना नाम लिख देना है। जैसा कि मेरा नाम अंकित है तो मैं अंकित यहाँ पर लिख रहा हूँ। आपका जो नाम है आप वह लिखिए और सिंपली इसके बाद आपको सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसा ही सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, इसके बाद अंकित नाम की रिंगटोन आ जाती है। सिंपली इसे प्ले कर देखते हैं। Ankit, please pick up the call. जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे नाम की रिंगटोन बन चुकी है। अब मैं इसे डाउनलोड करना चाहता हूँ। डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली डाउनलोड MP3 पर क्लिक करना है। जैसा ही मैं डाउनलोड MP3 पर क्लिक करता हूँ, यहाँ डाउनलोड के ऑप्शन पर दबाना है। जैसे ही डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, यह रिंगटोन डाउनलोड हो जाती है। अब एक बार इसे ओपन कर देखते हैं। Ankit, please pick up the call. जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे नाम की रिंगटोन बनकर तैयार है।